आज मैं वेल्डिंग कर रहा था और भाई आके कहने लगा, भैया इस पे थोड़ा वेल्डिंग कर दो। इस पे तो वेल्डिंग नहीं होगा। होगा, करके देखो, हो जाएगा। नहीं होगा रे, बहुत ही पतला है। होगा, छोड़ो मैं कर लेता हूँ। अच्छा, हमको सिखा रिया है। नहीं रुक, मैं ही करके देता हूँ। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। क्या यहाँ पर इसे लगाना है? हाँ हाँ। जुम करो जुम करो जुम।